सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप बढ़िया होंगे। तो मैं भी बढ़िया हूँ। एंड आज की इस वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमने जी वैगन ले लिए भाई फाइनली। तो वो कौन से कलर में लिए वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। अपन शोरूम पर पहुँच चुके हैं। उससे पहले भाई हमारे 10 सब्सक्राइबर्स पूरे हो गए हैं, तो थैंक यू गाइस। एंड अपन ने यहाँ अपनी थार पार्क कर दी है। ब्लैक कलर की थार है अपने पास। एंड अब अपन ले रहे हैं जी वैगन। तो वो कौन से कलर में ले रहे हैं वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। एंड भाई अपन शोरूम के अंदर आ चुके हैं, यानी शोरूम के गेट पर पहुँच चुके हैं। एंड शोरूम के अंदर अब अपन जाएंगे, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। एंड क्या हमने रेड कलर की जी वैगन ली है? नहीं। क्या हमने ग्रीन कलर की जी वैगन ली है? नहीं। फिर क्या हमने इस ब्लू कलर की जी वैगन ली है? नहीं गाइस। फिर हमने क्या ब्लू कलर की जी वैगन ली है? नहीं। ब्लैक कलर की? नहीं। तो भाई हमने ली है ये वाइट कलर की जी वैगन। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, ब्लैक थार हो गई अपने पास। एंड ये हो जाएगी दूसरी वाइट जी वैगन। तो अब अपन इसका गेट खोलते हैं। एंड गेट खोल लिया है इसका। फिर इंटीरियर ये है, इसकी स्क्रीन का ये डिस्प्ले सब कुछ। एंड स्टीयरिंग इसका बहुत ज़्यादा स्मूथ है भाई। जरा से करने से पूरा टायर हिल रहा है आगे का। तो मैं आपको बताता हूँ इसे बाहर ले जाकर इसका पूरा की पूरा व्यू। तो भाई हम गेट बैक वाले गेट से आ चुके है अपनी जी वैगन बाहर लेकर। तो अब मैं आपको बताता हूँ हमारी जी वैगन और ब्लैक थार कैसी लगेगी। तो ये है अपनी वाइट जी वैगन एंड ये अपनी ब्लैक थार। तो आज वाली वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जी वैगन चलाते हुए। तो थैंक यू फॉर द वॉचिंग एंड वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। बाय।